आज मैं आपको मिलाने वाला हूँ अपनी खास दोस्त से जो आजकल मेरे ही साथ रहती है। ये है बोट की नई स्टॉर्म कॉल्ड 3 स्मार्ट वॉच जो मेरे दिल के बहुत करीब है और फ्लिपकार्ट पे बेस्ट सेलर भी है। इसके प्यार से पुकारने पे ही मेरे दिन की शुरुआत होती है और हर दिन मैं चुस्त और तंदुरुस्त रहूं उसके लिए अपने नए क्रैश प्लस ओएस ऐप में फिटनेस चैलेंज भी लेकर आती है। मैं कहीं भटक ना जाऊं इसके लिए मैप माई इंडिया का 10x10 नेविगेशन फीचर भी इसमें मिलता है। एक बार फुल चार्ज कर लिया तो 7 दिन तक साथ निभाती है। इसकी 1.83 इंचेस की HD कलरफुल डिस्प्ले कुछ ज्यादा ही मजेदार दिखती है। पेमेंट्स के लिए तो इसमें QR कोड भी सेव हो जाते हैं। मैं इसमें अपने मन मुताबिक डिजाइन, फोटोज और थीम लगा सकता हूँ जिससे मैं कभी भी बोर नहीं होता। और ये सिर्फ 1099 रुपए में इन दोनों प्लेटफॉर्म्स पे मिल जाएगी।